قلبي الحب اللي فيه طول عمره يبغيها بركة حبيب। दोस्तों ये पठान मूवी का सॉन्ग है जिसे 5 मंथ पहले अरबिक वर्जन में यस राज फिल्म यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया गया, जिस पर 13 मिलियन व्यूज आ चुके हैं। और इस सॉन्ग में लीड रोल में SRK और दीपिका पादुकोण हैं। गाइस इस अरबिक वर्जन के लिरिक्स जलाल हमदोई ने लिखे हैं। गाइस इस सॉन्ग का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और इस सॉन्ग का टाइटल है जो मैं जो पठान।